सुमित्रा नंदन पंत जी की कविता ग्रामश्री फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली लिप्टी जिस से रवे की किरणे चांदी की सी उजली जाली तिनकों के हरे हरे तन पर हिलखरित रुधिर है रहा जलक शामल भूतल पर जुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूं में बाली अरहर सनई की सोने की किंकिनिया हैं शोभा शाली उडती भीनी तैलाक्त गंध फूली सरसों पीली पीली लोहरित धरा से जाग रही नीलम की कली तीसी नीली रंग रंग के फूलों में रिल मिल हंस रही सखिया मतर खड़ी मखमली पेटियों सी लटकी छीमिया छिपाए बीज लड़ी फिरती हैं रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुन्दर फूले फिरते हों फूल स्वयम उड़ उड़ विंतों से विंतों पर अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्रतरू की डाली जर रहे ढाक पीपल के दल ओ उठी कोकिला मतवाली महके कटहल मुकुलित जामुन जंगल में जर भेरी जूली फूले आडू नीबू दाडिम आलू गोभी बेंगन मूली पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़ी पक गए सुनहले मदुर बेर अमली से तरु की डाल जड़ी लह लह पालक मह मह धनिया लौकी ओ सेम फली पहली मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती सुन्दर लगती सरपच्छाई तट पर तर्बूजों की खेती अंगुली की कंगी से बगुले कलगी सवारते हैं कोई तिरते जल में सुर्खाब पुलिन पर मगराउठी रहती सोई हस्मुक हर्याली हिम आतप सुक से अलसाए से सोए भीगी अंध्याली में निश की तारक स्वपनों में से खोए मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नभ आच्छा दन निरूपम हिमान्त में स्निग्ध शांत निजशोभा से हरता जन्मन निरुपम हिमान्त में स्निक्द शान्त निजशोभा से हर्ता जन्मन